वीडियो पे बने रहिए। अगर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। तो मैं आज आपको ले जाने वाला हूँ एक ऐसी जगह जिसपे भूत दिखाई देता है, उस गुफा पे। तो अभी शाम के लगभग 6 बज रहे हैं, 5-6 बज रहे। देखिए सूरज वहाँ पे है। अभी अभी सूरज ढलने को कुछ समय बाकी है। तो मैं आपको उस जगह पे ले जाऊंगा। तो वीडियो पे बने रहिए। अगर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। आपको हमारे चैनल पे इसी तरह के वीडियो हॉरर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहिएगा जितना ज़्यादा हो सके। मैं आपको 1 बजे ले जाऊंगा। और इस गुफा पे कहा जाता है कि भूत प्रेत अक्सर रात को दिखाई देता है। तो चलिए, क्या सच है क्या झूठ है, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए वीडियो को अंत तक पूरे बने रहिएगा। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आज आपको ले जाने वाला हूँ इस जगह पे। यहाँ पे मैं आ रहा हूँ। हम लोग 2-3 लड़का यहाँ पे साथ पे आए हैं। तो देखिए इसी जगह कुछ आवाज़ दिखाई देता है। देख उसी रास्ता है। तो ये रास्ता झाड़ी उड़ी, बहुत लंबा चौड़ा झाड़ी है। इस झाड़ी को हम लोग को पार करना है। अब अंधेरा बहुत ज़्यादा है। तो वो अंधेरा पार करते हुए भी यहाँ से हम लोग को जाना है। झाड़ी पार करना है। झाड़ी पार करने के बाद उधर हम लोग को निकलना है, किसी तरह निकलना है। तो चलिए वीडियो पे बने रहिएगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा यार दोस्त देख रहे हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अंधेरा दिखाई देता है। यहाँ पे रास्ता बहुत कठिन है चलने का। देख रहे हैं यहाँ पे, और बहुत तरह का आवाज़ भी आ रहा है रात को। ये रात का सीन है दोस्तों, देख लीजिए। यहाँ पे बहुत ही अजीबो तरह का आवाज़ आता है। हम लोग अकेले आए हैं, 3 लड़का हैं हमारे साथ में। तो देखिए बहुत ही अजीबो गरीब आवाज़ आती है यहाँ पे। आने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन ये देख लीजिए कैसा घना जंगल रास्ता है। तो ये है वो रास्ता जाने के लिए। देखिए यही है। देखिए यहाँ पे है, ये रास्ता है। ये ऊंचा नीचा पहाड़ वाला रास्ता है। देख लीजिए यहाँ पे बहुत ही अजीबो गरीब रास्ता है। यहाँ पे लाइट का सुविधा नहीं है। यहाँ पे मैं आ रहा था तो लाइट ख़राब हो गया था, इसीलिए यहाँ पे मैं लाइट बहुत कम है दोस्तों। मोबाइल का लाइट से ही काम चला रहा हूँ। अभी देख लीजिए। अब ये क्या क्या वाइट वाइट दिखाई दे रहा है यहाँ पे। ये पेड़ है, ये झाड़ी है, और न जाने यहाँ क्या क्या चीज़ है। यहाँ पे रास्ता चलने में बहुत ही कठिन हो रहा है। थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। तो चलिए यार दिखाते हैं। इसी जगह तो बोल रहे थे। चलिए मैं थोड़ा सा और आगे जा रहा हूँ। देखिए इसी जगह, देखिए वहाँ पे आगे एक गड्ढा दिखाई दे रहा है। वहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिखाई दे रहा है कुछ। ये देखिए यहाँ पे ये गड्ढा, यहाँ पे आवाज़ आ रहा है। यहाँ पे अजीबो तरह का आवाज़ आ रहा है। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ से अजीब अजीब तरह का देख लीजिए। यहाँ लग रहा है कोई कोई यहाँ पे कोई है शायद। चलिए उधर से देखते हैं। वहाँ पे कुछ अजीब आवाज़ आ रही है यार। यहाँ तो सचमुच बोलता है, यहाँ पे कुछ है। देख लीजिए। चलिए आगे तरफ से देखते हैं। उधर से यहाँ पे भी खंडर है। देखिए यहाँ से भी यार, ये देखिए यार। वहाँ पे अजीब, बहुत अंदर तक गुफा गेल है। लगभग 30 फीट का अंदर नीचे गुफा गेल है। इस गुफा के अंदर से आवाज़ आ रही है। देखिए इधर से भी साइड से आवाज़ आ रही है, इधर से भी, और उधर से भी। देख लीजिए यहाँ बहुत ज़्यादा कचरा भरा हुआ है। यहाँ पे आगे वहाँ पे देखिए, यहाँ पे यार देखिए वहाँ आगे भी इसी गुफा है। इसी पे दिखाई देता है। यहाँ अजीब, सुनिए अजीब तरह का आवाज़ आपको सुनाई देगा। हम लोग आए हैं 2-3 बजे, रात हो रही है। अभी 2-2:30 बज रहा है। और हम लोग अभी यहाँ पे 3 लड़का आए हैं। यहाँ पे इस जगह पे पहाड़, बहुत बड़ा खंडर पहाड़ है। इस पहाड़ पे हम लोग तीनों आए हैं। देख लीजिए चारों तरफ वो लोग देख रहे हैं कहाँ पे है। आवाज़ आ रही है, बहुत भयानक आवाज़ आ रही है। देखिए लेकिन जो भी आवाज़ आ रही है यहीं से आ रही है। यहीं से कुछ आवाज़ की सुनाई दे रही है, लेकिन क्या है समझ में नहीं आता। यहाँ से देख रहे हैं, यहाँ से रात भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है। यहाँ पे देख लीजिए, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। 100 साल पहले का पहाड़ है। सुनिए, देख लीजिए दोस्तों, आपको इस वीडियो में ऐसी चीज दिखाया जा रहा है जो आप पहले कभी नहीं देखते। आवाज है, कैसे
ये जो गुफा पहाड़ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे भूत बोल रहे हैं, यहाँ पे भूत दिखाई दे रहा है, आप लोग भी देख सकते हैं। यहाँ पे अजीब तरह का आवाज आ रहा है। हम लोग यहाँ 3-4 आदमी फंसे हुए, देखिए आके यहाँ 3-4 आदमी। लड़की बात कही, आपको जो कचरा उचरा दिखाई दे रहा है, हाय फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, वहाँ पे दिखाई दे रहा है हमें कुछ आवाज़ आ रहा है, कुछ दूर से भी देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ अजीब आवाज़ दिखाई दे रहा है। वहाँ पे देखिए, हम लाइट भी मारे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा। वहाँ पे लाइट पे देखिए रोशनी दे रहे हैं, फिर भी दिखाई नहीं दे रहा है। समझ में नहीं आ रहा कि है तो वहाँ क्या चीज़। वहाँ पे देखिए कुछ आवाज़ें भी आ रही हैं वहाँ तक। हाय फ्रेंड्स, वीडियो पे बने रहिएगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों। आपको इसी तरह मज़ेदार वीडियो मिलते रहेगा हमेशा देखने को।